अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हमारी एक प्यारी कहानी है जिससे एक दफा का जिक्र है। किसी गांव में कोई गरीब धोबी रहता था। धोबी को कपड़े साथ साथ धोने के सामान को देखना भी बहुत पसंद था। वो और उसकी बीवी रोज धोबी घाट पर कपड़े धोने जाते थे, साथ में सामान को भी देखते रहते थे। एक दिन धोबी की बीवी को सामान में एक हाथी उड़ता हुआ नजर आया। वो हाथी जमीन पर चढ़कर कहीं गायब हो गया। धोबी और उसकी बीवी देखते रह गए, मगर वो उनको कहीं भी नहीं नजर आया। अगले दिन फिर ऐसा हो गया। हाथी जमीन पर चढ़ा कहीं गायब हो गया और उनके साथ 3 दिन ये चलता रहा। अगले दिन इन लोगों ने फैसला किया वो अगर हाथी का पीछा करेंगे, और उन्होंने ऐसा ही किया। जैसे ही हाथी जमीन पर उतरा, वो उसके पीछे पीछे चल रही है। हाथी एक गन्ने के गेट में घुस गया। धोबी और उसकी बेबी के पीछे पीछे खेत में चले गए। हाथी ने खूब पेट भर के गन्ने खाए। जैसे ही वो उड़ने लगा, धोबी और उसकी बीवी ने धूप पकड़ ली। उसको पता है क्या हुआ? उसके साथ उड़ने लग गया। ऐसे वो सामान पे चढ़ता ही गया। एक जगह पर जाकर वो एक पहाड़ पे उतर गया। धोबी और उसकी बीवी ने देखा पहाड़ सोने से भरा हुआ है, हर तरफ खजाने ही खजाने। धोबी और उसकी बीवी बहुत खुश हुए और खुशी से उछलने लगे। खजाना मिल गया, खजाना मिल गया। और धोबी और उसकी बीवी जल्दी जल्दी खजाने इकट्ठा करने लगे। उन्होंने अपने कपड़े खजाने से भर लिए और वहाँ पे रात हो गई। धोबी और उसकी बीवी डरने लगे, उन्हें जीप जीप आवाज आने लगी। धोबी ने कहा थोड़ी देर में सुबह हो जाएगी, फिर अपने हाथी के साथ हम अपने घर चले जाएंगे। तुम डरो नहीं, तुम हूँ ना तुम्हारे साथ। जैसे ही सुबह हुई, धोबी और उसकी बीवी हाथी के साथ जमीन पर उतर रहे। वो जोर सा करने लगे, हाथी के साथ जाते खजाना लेके आ जाते। गांव वालों ने देखा कि गरीब धोबी इतनी जल्दी अमीर कैसे हो गया। वो ये मालूम करना चाहते थे वो धोबी कैसे अमीर हो गया, मगर धोबी बहुत चालाक था, वो उन्हें बताता ही नहीं था। एक दिन धोबी शहर किसी काम से चला गया। गांव की एक औरत धोबी की बीवी के पास आई। बातों में उसने सब उगा दिया। धोबी की बीवी परेशान हुई बहुत। जब धोबी रात को घर आया तो उसने सब कुछ बता दिया। धोबी ने कहा आप क्या करेंगे? सुबह ही तो सब गांव वाले धोबी के पास आ गए और जिद करने लगे, हमें भी खजाने के बाद बताओ, हमारी मदद करो हाथी को ढूंढने में। धोबी राजी हो गया, सब गांव वाले के साथ खेत में चला गया। जैसे ही हाथी गन्ने खा के उड़ने लगा, सब गांव वालों ने हाथी की दुम पकड़ ली और सबसे आगे धोबी था और हाथी आसमान में उड़ने लगा। गांव वालों के दिल में लालच आया। उन्होंने धोबी से कहा और वहाँ कितना खजाना है। धोबी ने जोश में खोद के देखो इतना बड़ा। जैसे ही धोबी ने हाथ छोड़ा, सब जमीन पर आ गिरे। गांव वालों को उनके लालच की सजा मिल गई। दोस्तों, अगर गांव वाले लालच ना करते, धोबी से सवाल ना करते, तो वो खजाने के पास पहुंच जाते। लालच बहुत बुरी बला है, लालच नहीं करनी चाहिए। ऐसी लगी आज की कहानी। मिलते
वैसे दोस्तों मैं आपसे कुछ कहना भी चाहता हूँ। आप स्कूल में ब्रेड लेकर जाया करो, बोतल लेके जाया करो और बैग लेके जाया करो, किताबें लेके जाया करो और चेयर भी लेके जाया करो, बोतल भी लेके जाया करो, पर वो इधर रख दिया करो, उधर रख दिया करो, इधर